रियासत तेलंगाना में सर्दी की शदीद लहर जारी और मुख्तलिफ इलाकों में दर्जा हरारत मामूल से काफी कम रिकॉर्ड की जा रही है। संगारेड्डी जिले के कोहिर में कम से कम दर्जा हरारत आज 4 डिग्री सेल्सियस तक गिर गया, जबकि जिले के दीगर इलाकों में 5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। हैदराबाद में भी सर्दी की शिद्दत देखी जा रही है और शहर हैदराबाद के सेंट्रल यूनिवर्सिटी इलाके में सबसे कम दर्जा हरारत 8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इसके पेश नजर रियासत के कई अजला में आज और कल के लिए अलर्ट जारी किया गया ताकि शहरी और किसान सर्दी की शदीद लहर से महफूज रह सके। महकमा मौसमियात के मुताबिक कम से कम दर्जा हरारत इस बार मामूल से तकरीबन 3 से 4 डिग्री कम रहने का इम्कान है, जिससे खास तौर पर बच्चों, बुजुर्गों और बीमार अफराद को मोहतात रहने की हिदायत दी गई है। शहर हैदराबाद में भी सर्दी काफ़ी मुतासिर कर रही है। इस खुसूस में आज रात हमारे नुमाइंदे ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद बेघर अफराद के कुछ झलकियाँ अपने कैमरे में कैद किए हैं, जहां सख्त सर्दी से बचाव के लिए लोग लकड़ी को आग लगाकर सेका लेते देखे गए और फुटपाथ पर रहने वाले अफराद गर्म ब्लैंकेट्स ओढ़े सोते नजर आए। शहर में बल्दिया के शेल्टर्स की कमी सर्दी के मौसम में बेघर अफराद को काफी दुश्वारियां पेश आ रही है। पेश है इस खुसूस में यहाँ की कुछ झलकियां। ब्यूरो रिपोर्ट siyaasat.com।